ये देखो, ये क्या है? ये तो टट्टी है। हाँ बोल सकते हो टट्टी है, क्योंकि ये ब्लूटूथ बोट का कॉपी माल है। जो बोट का 1400 का ब्लूटूथ आता है, उसे ये चाइना वालों ने कॉपी करके इसका कीमत 400 रुपया रखा है। मैं तो कुछ और ही समझ रहा था। हाँ ओनली 400, लेकिन इसका क्वालिटी और साउंड काफी अच्छा है। लेकिन इसका बैटरी बैकअप उतना स्ट्रॉन्ग नहीं है। ये आपको आधे दिन बैकअप देगा, नॉर्मल यूज करोगे तो 1 दिन बैकअप देगा। तो इसका क्वालिटी के बारे में मैं सिर्फ एक ही चीज कहूंगा, आथू। लेकिन फिर इसका जब दाम देखता हूँ तो 400 में भैया क्या चाहिए तुमको, एक्सेप्ट कर लेता हूँ कि हाँ अच्छा है।